हेलो शुभम। हेलो सर। कहाँ से आए हो आप? सर हम लालपुर से आए हैं। ये पड़ता है ऐसा कि मिर्ज़ापुर के आगे पड़ता है अपना मिर्ज़ापुर। कुछ एक्सपीरियंस बताइए, जैसे कि अभी आपका जो फर्स्ट डे से शुरू हुआ था ट्रीटमेंट, आपको प्रॉब्लम क्या थी? हमको प्रॉब्लम थी ना सर कि हमारा बैक जो है लेफ़्ट साइड डाउन से पूरा अपवर्ड साइड पूरा मैंने दर्द उस कर समय रहा। बताया था आपको पेल्विस सिस्ट है आपकी, हाँ सर, है आप ना? बताएं। हाँ। एंटीरियो आपकी पेल्विस सिस्ट थी। हाँ सर। और पैर भी थोड़ा सा छोटा बड़ा था आपका। हाँ सर। तो चलने में कोई दिक्कत होती थी, दौड़ने वगैरह में? नहीं सर, वैसी खास दिक्कत नहीं होती थी, हाँ। लेकिन कमर में दिक्कत होती थी अच्छा, मतलब वही जो शिफ्टिंग थी। हाँ और हाँ। यहाँ दर्द? नहीं नहीं, यहाँ दर्द नहीं हाँ। होता। और बेसिकली आपको ज़्यादा प्रॉब्लम क्या हुई कि यहाँ आना पड़ा आपको? सर ज़्यादा प्रॉब्लम है ना, जब भी हम सोते थे ना हाँ। तो पूरा इस साइड की जो मसल थी पूरी खिंच जाती ठीक थी। जाते थे। और मतलब नींद भी नहीं आती थी, नींद टूट जाती थी अच्छा, रात को दर्द से। दर्द से तो सर। अभी कैसा रहा आपका फर्स्ट सेशन से करा कर? सर फर्स्ट सेशन से तो काफ़ी आराम था ठीक सर। है। और जो ट्रीटमेंट यहाँ हो रहा है उससे आप सेटिस्फाइड हो अपने? हाँ सर, हाँ हाँ। काफ़ी सेटिस्फाइड ठीक है। है सर। क्या क्या हुआ आपके साथ यहाँ पे? सर कपिंग हुई, फिर कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट हुआ। एडजस्टमेंट में हाँ कैरोप्रैक्टिक फिर। हुआ। ऑस्टियोपैथी हुई थी आपकी। हाँ हाँ सर, हाँ। और फायर कपिंग भी हुई। हाँ सर, अभी आज भी हुई। आज फायर कपिंग हुई हाँ आपकी। आज फिर थर्ड सेशन है आपका। हाँ सर। चलिए, आज हम सोचेंगे मैक्सिमम आपको अलाइन करके आज आपको फिट कर दूँ। ठीक है, काफ़ी दूर से आते हो। हाँ चलिए सर। देखते हैं। ठीक। यूट्यूब वगैरह पर डाल सकता हूँ? हाँ सर, हाँ बोल ठीक है, सकते ओके। क्या था, ये बच्चा आया था हमारे पास। ये बेसिकली पैसे से स्पोर्ट करता है, क्यों? और कबड्डी का अच्छा प्लेयर है। इसकी स्पाइन जो है, डॉर्सल स्पाइन मैक्सिमम हमारी लेटरल साइड शिफ्टेड थी, जिसको मैंने अलाइन करके इसके नेचुरल पोजीशन में लाया। अब पहले से बेटर फील कर रहा है। और फिर आज लास्ट सेशन में देखते हैं। चलो, ढीला रखना। Started surface marking of the SI joint and the lumbosacral joint. This is my iliac crest, base of sacrum at the level of L5. छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ो। लूज। स्कैपुलर बॉडी को लूज। छोड़ दो। एडजस्ट करेंगे। लूज, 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 ढीला। ढीला रखो। लूज। अभी नहीं, ढीला रखो। जो पेशेंट रेगुलर रहते हैं उनको भी नहीं कॉल करते ना। ढीला। जो पेशेंट अभी टाइम से गायब हुआ है, अभी आ रहा है। नहीं रखो, हाई ब्लड प्रेशर रखेंगे। चल, ठीक है। कैसा लग रहा है? काफ़ी फ्री फील हो रहा है। हाँ? बॉडी काफ़ी फ्री फील हो रही अभी आपका हुआ तो आपको कैसा लगा? है। काफ़ी फ्री लग रही है, फ्री लग मतलब रही है? काफ़ी जो जो हल्की लग रही पेन है। था अभी है? अभी तो फिलहाल उतना नहीं है, नहीं है ना? मतलब हाँ। ठीक लग रहा है? ठीक है, बढ़िया। ठीक है, इसको मैं डाल दूँ आपके हाँ हाँ, डाल सोशल मीडिया सकते। पर? ठीक है। ठीक है।